क्या आपने कभी सोचा कि जमाइयों में आखिर आती क्यों है? क्या ये सिर्फ थकन की अलामत है या इसके पीछे कुछ और राज छुपा है? माहिरीन के मुताबिक जमाई लेना असल में हमारे दिमाग को ठंडा रखने का तरीका है। जब हम जमाई लेते हैं तो ज्यादा मिकदार में ऑक्सीजन अंदर जाती है जो दिमाग की गर्मी को कम करने में मदद देती है। लेकिन सबसे अजीब बात यह है कि जमाई लेना कंटेजियस होता है। अगर आप किसी को जमाई लेते हुए देखें तो 70% चांस है कि आप भी जमाई लेंगे।